That's not how you do it. I'm sorry? It's not how you do it. Teach us? Okay. So first you're supposed to make a square using a napkin. Now you make a square. And it's the same. That is cool stuff. Where did you learn it from? My mentor, my mom. What else do you do? I cook at home. I make dinner for my family. And whenever there are guests at my house, I actually decorate my table such that every person enjoys their meal. Yeah. Having a nice time. Yeah. Eating. That is a very, very nice quality to have. And of course, like you mentioned, you learnt it from your mom. So we're going to be introducing her. Do you want to do it? My mom is the most coolest person I've ever met. Mm-hmm. And she has the magic in her hands to make any bland dish something that is so tasty that one person might lick and eat off the fingers of his own hand. That is one of the coolest introductions ever. And cutting to the feature for Zaikaana today, we're going to be introducing Cookie's mom, who is God. The land of culture and celebrations, a lot of happiness and love. Today's Zaikaana story would be a 43-year-old feature who has wowed us all with her culinary skills. The feature is named Gaura and probably got into cooking at the age of 12 to 13 years, which she inherited from her mother, and started with pickles. Was at her sister's place and was cooking while she was noticed by her sister's husband's brother, and they got married. She's married at the age of 18 and then went to Indore and had a super, super close connection with her father-in-law, who gifted her a gas stove, and that's how her choice with cooking began. To pass her free time, she opened up a parlour at her house and would give free food to her customers while she did the parlour work. A few months or years later, after they moved to Bangalore, this passionate food lover didn't give up on her passion to teach kids cooking as well as take classes for adults. As destiny would have it, she was noticed by somebody and then went on to take orders. And today, she stands tall and proud in Bangalore with two of her kitchens that she has set up on her own. We are super, super proud to be featuring Gaura. All right, Cookie, then that was a lovely introduction, I think. Where is your mom? Well, you gave a big introduction. She'll probably be sitting in her living room taking orders from Zomato. Zomato? Why would that happen? Because my mom, as a owner of Gaura Secret Recipe, is there on Zomato and Swiggy. That is so cool. Cookie's mom's kitchen by the name of Gaura Secret Recipe is also on Zomato, and we are going to be headed to the living room now to find her and talk to her maybe. But we're going to leave these two right here because they didn't get the napkin folding. Yes, they didn't get the napkin folding right. So please continue with your assignment and let's go meet her. Done. Gaura, पहले तो नजर ना लगे क्योंकि इस बार सबसे ज्यादा खूबसूरती Zaikaana में जो एक साथ हमें देखने को मिल रही है आप बहुत खूबसूरत है सो थैंक यू फॉर डूइंग दिस फॉर अस शुरू से शुरू करेंगे आप बताएं कि खाने का शौक आपको कहाँ से आया और जैसे हमने पहले बात की थी और आपने बताया था कि आप आपकी मम्मी बहुत सारे अचार बनाती थी और आपने वो देखा और फिर आपने भी वो बनाना शुरू किया तो इसके बारे में थोड़ा बताइए जब मैं काफ़ी छोटी थी मतलब 12-13 ईयर ओल्ड थी तभी से मुझे कुकिंग का बहुत ज़्यादा था और मेरी जॉइंट फैमिली थी मम्मी के यहाँ मौका नहीं मिलता था करने के लिए जब सब लोग सफर में सब सो जाते थे गर्मी की छुट्टियों में तो मैं किचन में जाके अपनी मेरी जो मेड की हेल्पर थी उनके साथ मिलके कुछ कुछ बना देती और उस समय हमारे यहाँ गैस भी नहीं था अच्छा गैस चूल्हा नहीं था तो और वो चूल्हे में तो मम्मी और नहीं करने देती तो पीछे से जाके कुछ रेसिपीज पढ़ती थी और बना ट्राई करती थी फिर अपने पापा को एकदम से सरप्राइज अपने भैया लोगों की देखो मैंने ये बनाया है और जैसे कि आपने पहले बताया था आपकी एक बड़ी बहन जो थी जिनकी शादी जब हो गई थी और आप उनके ससुराल में थी और इन लॉज के पास थी और आपने कुछ बनाया था और
आपकी बहन के ब्रदर इन लॉ को आपका खाना काफी पसंद आया था और इसकी वजह से फिर आप दोनों की शादी भी हुई। फर्स्ट टाइम जब वो शादी मेरी दीदी की बहुत पहले हो गई थी, हाँ, तो तब तो मैं भी छोटी थी, वो भी प्रशांत भी बहुत छोटे थे, हाँ। तो फिर काफी साल के बाद जब वो दीदी को छोड़ने आए एक बार, तो मैंने कुछ बनाया था तो उनको बहुत अच्छा लगा, हाँ। और तो फिर मेरा जाना हुआ, ऐसे मतलब खाने के बीच ही हमारा सारा चीजें स्टार्ट हुई और फाइनली शादी हो गई। कहते हैं ना कि द यू नो द रूट टू योर हार्ट इज थ्रू द स्टमक, सो आई थिंक आपके केस में वो सच हो गया। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग इंसिडेंट आपने बताया था कि शादी के बाद जब नई बहू को खाना बनाना होता है सारे फैमिली मेंबर्स के लिए, और आपको रोटी बनानी तब नहीं आती थी। हाँ, क्योंकि मैं सारी नई नई रेसिपी ट्राई करती थी, हाँ। रोटी मैंने ट्राई नहीं किया था, नहीं किया था। बाकी चीजें मैंने काफी ठीक बना लिया था। फिर मेरी मुझे बोला कि कुछ नहीं टेंशन मत लो, मेरी काकी सास वगैरह, हाँ। सिस्टर इन लॉ सब बहुत अच्छे हैं, हाँ। बहुत प्यारी फैमिली है, हाँ। तो उन्होंने बोला कि ठीक है तुम पराठे बना लो, उसमें तो शेप का टेंशन नहीं, कोई टेंशन नहीं, आप कुछ भी इंडिया का मैप भी बना सकते हो। हाँ, तो मैंने, हाँ, वो पराठे बनाए और उसको खस्ता पराठा ही होता, हाँ। उसको अच्छा घी वगैरह लगा के और उसको ऐसे प्रेस करो तो वो एकदम खस्ता, वो हिट हो गया। बाकी चीजें तो अच्छी बनी, हाँ, मैं बच गई। फिर काफी टाइम के बाद मुझे रोटी बनाना आ गया, हाँ। फिर आप बनाने लगी और आपके फादर इन लॉ के साथ आई थिंक परवल की मिठाई, हाँ, काफी, हाँ, मेरे फादर इन लॉ भी बहुत अच्छे कुक थे, मेरी मम्मी जी भी बहुत अच्छे, सारे हमारे यहाँ बहुत सारे अच्छे अच्छा खाना बनाते हैं, बहुत अच्छे बनाते हैं। तो पापा जी ने मुझे हमेशा बोलते थे कि कुछ ना कुछ करते रहना है, अपने पैरों पे खड़े रहना चाहिए, तुमको मेरे बेटे से भी पैसे नहीं मांगना पड़े, मैं ये चाहता हूँ, इंडिपेंडेंट रहना चाहिए, तो बहुत मोटिवेट करते थे। मुझे पार्लर में इंटरेस्ट था, स्किन ट्रीटमेंट वगैरह मैंने सीखा था, तो वो मैंने कहीं ज्वाइन किया, फिर बीएलसीसी ज्वाइन किया, फिर मैंने खुद का ही चालू कर दिया, और कुकिंग तो मेरा पैशन था ही एक साइड में, तो फिर मैंने कुकिंग वर्कशॉप लेना चालू किया, तो पापा जी ने मेरे लिए काफ़ी सारी कुकिंग क्लासेस से रिलेटेड सामान ला के दिया। उन्होंने आपको गैस स्टोव गिफ्ट किया था पहला, हाँ, स्पेशल तो छोटा सा जैसे क्लासेस के लिए, तो क्लासेस वगैरह ली चाइनीज वगैरह, तो भी अच्छा रिस्पांस मिलता था वहाँ पर। आप पार्लर का काम कर रही थी और आप अपने कस्टमर्स को फ्री में खाना भी खिलाते थे। ट्रीटमेंट में दो घंटे से ज़्यादा लग जाता था, तो मुझे लगता था आप भूख तो लग गया होगा, मैं उनको बोलती थी ये ट्राई करो। अच्छा, तो इंदौर में भी वही हाल था, तो मेरा सर्कल बहुत अच्छा बन जाता था जल्दी से। बैंगलोर में जब आप आए तो गौरा सीक्रेट रेसिपी की शुरुआत कैसे हुई? आप तीन क्लासेस चल ही रहा था, वर्कशॉप लेती थी, और बीच में मैंने दो दिन, काफ़ी लोगों ने मुझे बोला कि बड़ों की क्लासेस क्यों नहीं ले, एडल्ट्स की कुछ क्लासेस ले लो, मैंने कहा ठीक है दो दिन ही लिया मैंने। उसमें एक लेडी क्लास ख़त्म हुई है उसके एक महीने के बाद ही उसने मुझे बोला कि मेरे बच्चे का बर्थडे है तो उसमें आप एक वर्कशॉप ले लोगे, हाँ। तो मैंने कहा हाँ, लेकिन बोले घर पे है, तो उस समय मेरे लिए किसी के घर जाके मतलब ये सब करना, बाहर जाके थोड़ा नया, अभी तक मैंने इंडिपेंडेंटली अपना काम किया था, घर से किया था। तो मेरे हस्बैंड से पूछा तो तुमको पसंद है तो करो, हाँ, खुद को अच्छा लगेगा। मैंने कहा ये मत सोचो कहाँ जाके कर रहे, हाँ। तो मैं ठीक है मैं करती हूँ। तो वहाँ पर एटलीस्ट 30-35 बच्चे थे, काफ़ी बड़ा हुआ 30। तो सब बच्चों को मैंने कुछ दो आइटम्स सिखाए जिसमें कुकी ने हेल्प किया मुझे। अच्छा, क्या थे वो आइटम्स? कुछ क्रैकर बिस्किट पिज्ज़ा था और एक बेक्ड योगर्ट था, हाँ। वो बनाया और बहुत हिट हो गया, बच्चों ने खुद बनाया खुद खाया, हाँ। और वही आइटम उठे, मतलब सारा जो उन्होंने दूसरा रखा था इतना बच्चों ने खाया नहीं था, हाँ। तो उसी समय मुझे एक दूसरा पार्टी का ऑर्डर वहीं पर मिल गया, हाँ। एक और वर्कशॉप के लिए, तो ऐसे करते करते एक दो महीने निकल गए। और आपके अभी दो किचन्स हैं, हाँ। जहाँ से आप ऑपरेट करते हैं, और एक हमारा माराथली में है, हाँ। आई थिंक 2-3 महीने पहले ही आपके दूसरे किचन का लॉन्च हुआ था, हाँ। उसके बारे में बताइए कि वो एक बड़ा अचीवमेंट होगा क्योंकि किचन बड़ा है, हाँ। और स्टाफ मेंबर्स भी बड़े होंगे, तो वो मुझे भी पता नहीं था इतनी जल्दी चालू हो जाएगा जी। और कितने स्टाफ मेंबर्स हैं? स्टाफ हमारा 27-28 है अभी। पहले हम लोग जो भी कुक आता है ओल्ड किचन में आके उनकी ट्रेनिंग होती है, अच्छा, फिर वो नए किचन में जाते हैं। कितने टाइम के लिए ट्रेन करते हैं? वन मंथ, हाँ। कुछ ऐसा भी होता है कि वो वन वीक में ही काफी संभल जाता है, हाँ। क्योंकि जो भी कुक आते हैं हम लोग होटल लाइन के लिए लेते हैं, क्योंकि उनका जो तरीका होता है वो
ट्रेडिशनल स्टाइल का होता है, हम हड्डी को प्रेफर करते हैं. हाँ, तो जैसलमेर, इंदौर, बॉम्बे, बैंगलोर, इतनी सारी जगह पे रहे हैं आप, और तो आपको बहुत सारी डिशेज ऑफ कोर्स आती है, पर जो बड़ा सा फेमस पनीर कबाब है जो आपने बताया बहुत कम लोग जानते हैं और वो गौरा सीक्रेट रेसिपी की स्पेशलिटी है, वही डिश हम आज जायकाना के लिए बनाने वाले हैं. तो उसके बारे में कुछ बताइए और क्यों वो आपको इतनी ज़्यादा पसंद है और क्यों लोग उस डिश के लिए बेताब रहते हैं खाने को. ऐसे काफ़ी सारी फेमस है, मतलब जो बच्चों के बीच में और बड़ों के बीच में काफ़ी चीज़ें हैं जो मेरी पसंद आती है, बट ये पता नहीं मुझे ये बहुत हिट होती है. हाँ, जो भी पार्टी में हम स्टार्टर्स में रखते हैं बच्चों के स्नैक्स में, एक तो हेल्दी भी है. हाँ, और ऑयल फ्री है. हाँ, जब उसमें ऑयल टच करेंगे तो ऑयल आता नहीं, फ्राई नहीं है, लोग उससे बेक किया हुआ है. अच्छा, तो शायद इस कारण से भी एक तो लाइट है. हाँ, टेस्ट उसका एकदम डिफरेंट है. डिफरेंट है. हाँ, तो काफ़ी हिट होता है वो हर पार्टी में. अच्छा, कैसे बनाते हैं आप उसको? वो उसको हेल्दी बनाने के लिए ज़्यादातर हम लोग ब्राउन ब्रेड यूज़ करते हैं, पनीर होता है. हाँ, और कुछ वेजिटेबल्स डालते हैं जो बच्चों के लिए बहुत अच्छी है, सेम फॉर्म में वो खा भी लेते हैं. और कुछ सिंपल मसाले होते हैं, ग्रीन चिली, सॉल्ट एंड चिली पाउडर. हाँ हाँ हाँ, कोरिएंडर एंड अनियन, कैबेज और कैरेट. तो उसका यही आइटम है, वो बन के तैयार होता है और ज़्यादा टाइम भी नहीं टाइम नहीं लगता है, 10-15 मिनट्स में रेडी हो जाता है. इतने अच्छे से डिस्क्राइब किया आपने, बहुत जोर की भूख लगी है. तो हम आपके कमर्शियल किचन जाके अभी पनीर कबाब बनाते हैं और आप ये बनाने वाले हैं. बिल्कुल, तो चले. यस, then the tasty paneer kebabs from Gaura's secret recipe, which is no more a secret, is ready before us, and we've got three handsome gentlemen who are going to be the tasters for today. Rajvardhan, who is Gaura's son, and Raghav and Shashwat, who are the nephews. So why don't you pick a share and let us know how does it taste. Okay. Go for it. How do you find the dish? It's good. And you? It's completely soft from the inside and so tender, and it's equally hard from the outside. So it gives a good mix, you know. It's, right. It's quite tasty too. Okay, good. Yes, nice sir. Comparison to coconut. It's a very good dish. The filling is excellent. It's cottage cheese, I think so. Okay. And there's some carrots also in it. Okay. Makes a good combination with onions also on top. Right, thank you. Since you're the immediate family, so what's the best part about your mom and Gaura being such a passionate cook? What is the one best quality that you think defines her? We'll start with Raghav. What I feel about her is that she is always pushing us harder and harder to achieve big things, to do more, not to, you know, if there's some hindrance that comes between us, in front of us, just go across it, find a way through it, or from above it, or to it, just find a way from it. Thank you. That was very kind and sweet. Gaura, बिल्कुल पता लग रहा है कि आपके family members और आपका support system कितना important है, और you continue to inspire them. आपका experience कैसा था आज जायकाना के साथ, थोड़ा time बताकर? बहुत मज़ा आया और इतनी अच्छी अच्छी बातें सुनने को मिली, और जायकाना के साथ तो एकदम जो टीम है एकदम घर जैसा लग रहा है मुझे. और नेक्स्ट मैं चाहूँगी कि काफ़ी आप लोग इसी तरीके से फेमस हो. थैंक यू. हम भी फेमस हुए. थैंक यू सो मच.
This was a super inspiring story of a Wonder Woman, and we're about to call it wraps. Like, share and subscribe to Zaikaana, because we'll keep bringing wonders to you. Good night.